फिर से आज हम लोग बांध आ चुके हैं दोस्तों। कल नहीं आए थे, आज फिर से आ गए हैं। उधर लोडिंग होना स्टार्ट हो चुका है दोस्तों। इधर 3 सीढ़ी कटाया है, सब तरफ 3-3 सीढ़ी करके कटाया गया है। वही बीच वाला माटी को ले जा रहा है पीढ़ी के ऊपर, पीढ़ी बनाने के लिए, ऊपर करने के लिए। हम लोग की गाड़ी लोडिंग कर रहा है अभी। उधर एक मशीन लोड हो रहा है, लोडिंग कर रहा है। देख सकते हो दोस्तों, पानी के कारण गाड़ी अच्छे से नहीं लग रहा है ट्रैक्टर। देख सकते हो दोस्तों, हम लोग यहाँ से स्टार्ट किए थे और अभी इधर इतना दूर तक आ गए हैं कोड़ते कोड़ते और लोड देते देते। 30 ट्रिप कम से कम लोड दे चुके हैं हम लोग 2.5 घंटा में। और अभी चलते हैं मशीन।
उधर का लेयर उतना तक करके छोड़ दिए, इधर का आगे हैं हम लोग करने के लिए। वो घर वाला छाटे पर की बाद में छाटे थे लोगों की